अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आपने बड़े बड़े क्रिएटर्स की वीडियोस पर कुछ मीम साउंड्स तो बहुत सुने होंगे जो वीडियोस को काफ़ी इंगेजिंग और अट्रैक्टिव बना देते हैं, बट इनको ढूंढना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो मैं आपके लिए एक ऐसी वेबसाइट ढूंढ के लाया हूँ जहाँ पर आप सब टाइप के मीम्स आसानी से हासिल कर सकते हैं, यानी उन मीम साउंड्स को आसानी के साथ डाउनलोड कर सकते हैं और इन्हें आप अपनी वीडियोस में इस्तेमाल करके अपनी वीडियो को इंगेजिंग और अट्रैक्टिव बना सकते हैं और अच्छे खासे व्यूज़ भी गेन कर सकते हैं। चलिए अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं, लेकिन वीडियो की तरफ जाने से पहले रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा #मूसा को, क्योंकि यहाँ पे मैं बहुत सारे अट्रैक्टिव ट्रिक्स और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेकर आपके लिए आता रहूँगा। तो दोस्तों अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं, अपनी टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों आपने अपने गूगल पे आ जाना है, यहाँ पे आपने आके ये वाली वेबसाइट टाइप करनी है। आप और से देख लीजिएगा, ये टाइप करने के बाद आपने इसको इंटर कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इंटर करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस खुल के आपके सामने आ जाएगा। आपने यहाँ पे क्या करना है, ये आपके सामने सारी साउंड्स नज़र आ रही हैं आपको, मैं आपको प्ले करके भी दिखा देता हूँ, और से देखिएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस वेबसाइट के ऊपर इस तरह की बेशुमार साउंड्स मौजूद हैं, मीम साउंड्स मौजूद हैं, जिनको आप अपनी वीडियोस के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, जिस मीम साउंड को अपनी वीडियो में आप इस्तेमाल करना चाहते हैं, ये आप मोबाइल से भी ओपन कर सकते हैं और लैपटॉप से भी ओपन कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप यहाँ से जस्ट लैपटॉप से ही ओपन करें। मेरे पास चूँकि लैपटॉप ज़्यादा ईजी था, मैंने लैपटॉप का ज़्यादा इस्तेमाल किया, बट आप अपने मोबाइल से भी इसको कर सकते हैं। तो आपने दोस्तों इसको डाउनलोड करने के लिए क्या करना है, नीचे आपको ये नज़र आ रहा है इसका नाम, इस नाम के ऊपर आपने क्लिक करना है। इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आप इसके लिंक को भी कॉपी कर सकते हैं, इसको शेयर भी कर सकते हैं, और यहाँ से आप डाउनलोड MP3 आपका ऑप्शन नज़र आ रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये डाउनलोड होना शुरू हो गया। मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये देखिए मेरा नेट क्योंकि स्लो है, इस वजह से थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको डाउनलोड होने में। अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा है तो ये जल्दी डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड होने के बाद दोस्तों आपकी गैलरी के अंदर या आपके डाउनलोड वाले फोल्डर के अंदर ये अवेलेबल होगी। चलिए इसको डाउनलोड कर लेते हैं और मैं फिर आपको बताता हूँ कि कहाँ पे ये पड़ी हुई है और कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारी जो ऑडियो क्लिप है ये डाउनलोड हो गया। मैं इसको फोल्डर में आपको लेके चलता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारे पास ऑडियो क्लिप पड़ा हुआ है, इसको मैं प्ले करके आपको सुना देता हूँ। तो दोस्तों ये हमारा ऑडियो क्लिप यहाँ पे डाउनलोड होके आ चुका है। आप इसको अपनी वीडियोस के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं और अपनी वीडियोस को और ज़्यादा अट्रैक्टिव और ख़ूबसूरत बना सकते हैं ये वाली साउंड्स का इस्तेमाल करके। जो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि इस तरह की ढेरों वीडियोज़ लेकर मैं आपके लिए आता रहूँ और इंशाल्लाह आता भी रहूँगा।